ਤੋਂ ਰਾਤ ਪੋਲ ਲਵਾਈ ਹੈ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਇਹ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਭਈ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਲਾਣੇ ਨਾ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਾਲ ਲਾਏ ਮੇਰੀ ਮਾਲਕੀ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਆਹੀ ਬਿਲਕੁਲ ਇਧਰ ਜਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਰਸਤੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ ਔਰ ਇਹ ਲਾਗਿਆ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਰੱਖੇ ਜਾ ਇਹ ਤੋੜੇ ਨੇ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟ ਹੈ ਇਹ ਪਲੇਟਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲਾਣੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਮਾਲਕ ਹੈ ਬੋਲਦਾ ਵੀ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਬੜੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਓ ਪਲੇਟਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ ਇਹ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਪਲੇਟਾਂ ਲਵਾ ਦੇਣਾ ਔਰ ਮਿਗੇ ਖੁਦ ਬੋਲਿਆ ਮੇਰਾ ਮਨਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਬੋਲੀਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਇਧਰੋਂ ਕੰਮ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਣਾ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਬੋਲੀਆ ਗਿਆ ਮਾਲਕ ਬੋਲੀਆ ਗਿਆ ਵੀ ਤੂੰ ਲਾਓ ਪਲੇਟਾਂ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਲਾ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਪਲੇਟਾਂ ਲੱਗੇ ਜੀ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਪਰਸੋਂ ਉਹ ਬੋਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੈਸੇ ਬੜੇ ਨੇ ਭਾਈ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਲੈ ਲੈਣ ਦਾ ਕੀ ਮਕਸਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਮਾਈ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਪਿੰਡਿਆਂ ਨੇ ਕਿ ਪਿੰਡਿਆਂ ਨੇ ਕਰਨਾ ਲੜਾਓ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਇਹ ਹੈ ਅਸਲੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਖੜੋਤੇ ਆ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਸਰਕਾਰ ਸਰਕਾਰ ਪਿਓਰ ਸਰਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਦੀ ਮਲਕੀਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਲੜਨਾ ਆ ਇਧਰ ਆਈ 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 ਤੂੰ ਇਹ ਸ਼ਾਮ ਲੜਨਾ ਆ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਜਗ੍ਹਾ ਇਹ ਪੇੜ ਉੱਟੀਏ ਪਰ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਝੁਕੇ ਨੇ ਰਾਤੀ ਝੁਕੇ ਨਹੀਂ ਝੁਕੇ ਰਾਤੀ ਝੁਕੇ ਉਹ ਮੁੰਡੋ ਹਾਂ ਉਹ ਪੈਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਖਸਰਾ ਨੰਬਰ ਹੈ 635 9 ਕਨਾਲੀ 12 ਮਰਲੇ ਅੱਗੇ ਇਹ 636 2 ਕਨਾਲੀ 7 ਮਰਲੇ ਉਹ ਕਰਨੇ ਨਹੀਂ ਦਾ ਨਹੀਂ 635 ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਤੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕੋਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਪਾਵਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਦੀ ਕਿ ਨਾਲੇ ਡੱਕੀ ਲਾਓ ਸ਼ਾਮ ਨਾਲ ਡੱਕੀ ਲਾਓ ਕਸਟੋਡੀਅਨ ਡੱਕੀ ਲਾਓ ਰਸਤੇ ਡੱਕੀ ਲਾਓ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 100-100 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੇ ਕਿਹੜਾ ਬੂਟੇ ਜਿਹਦੇ ਲੋਕ ਬੈਠਦੇ ਤੇ ਉੱਠਦੇ ਤੇ ਹੈ ਬਕਰੀ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੱਤਿਆਨਾਸ਼ ਕਰੀ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਆਹੀ ਹੋਈ ਇਹਦੇ ਬੂਟੇ ਇਹ ਦੇ ਦਿਖੇ ਡੇ ਡੇ ਮੁੰਡੀ ਇਹਦੇ 100 ਸਾਲ ਦੇ ਨੇ सब कटे आइए थले भी देखो सैले बूटे राती दे रात कम करे दिन राती जे कोई झगड़ा पगड़ा होइया ते कुछ नहीं होने वाला साढ़े कम ने ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਖੜੋਤੇ ਦਾ ਨਾ ਇਹ ਖਸਰਾ ਨੰਬਰ 626 ਜੇ 26 ਇਹ ਰਸਤਾ ਇਹ ਦੇਖੋ ਪੋਲ ਲਗਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਦਾ ਰਸਤਾ ਆ ਪਿੰਡੇ ਦਾ ਇਹ ਪਿੰਡੇ ਦਾ ਰਸਤਾ ਆ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਇਹ ਗਿਆ ਰਸਤਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ 626 ਨੰਬਰ ਹੈ ਆਪ ਥੋੜੀ ਦਾ ਇਹ 15 ਕਨਾਲੀ 10 ਮਰਲੇ ਹੈ ਇਹਦੇ 15 ਕਨਾਲੀ 10 ਮਰਲੇ ਚ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਸ਼ਾਮਲਾ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਚ ਸ਼ਾਮਲਾ ਚ ਇੰਤਕਾਲ ਹੋਦਾ 4 ਕਨਾਲੀ ਚ ਇੰਤਕਾਲ ਨੰਬਰ 1217 ਔਰ ਜਿਸਨੇ ਉਹ ਵੇਚੀ ਨਾ ਦਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਮੱਖਣੀ ਜਿਹਨੇ ਵੇਚੀ ਉਹਨੇ 4 ਕਨਾਲੀ ਤਾਂ ਉਹ ਵੇਚੀ ਤੀ ਕਿਉਂ ਮਤਵੰਨਾ ਥਾ ਇੱਕ ਮਿਲਖੀ ਸਿੰਘ ਦਾ ਉਹਨੇ 4 ਕਨਾਲੀ ਉਹ ਵੇਚੀ ਤਾਂ 9 ਕਨਾਲੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਥੇ ਰਸਤੇ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਉਧਰੇ ਵੀ ਰਸਤਾ ਹੈ 9 ਕਨਾਲੀ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਇੰਤਕਾਲ ਉਹੀ 1217 'ਚ ਫਿਰ 9 ਕਨਾਲੀ ਹੋਰ ਕਰਾਈ ਲਈ ਉੱਪਰ ਇਹ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ 10 ਕਨਾਲੀ 2 ਮਰਲੇ ਉੱਪਰ ਗਰਾਊਂਡ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਗਰਾਊਂਡ ਕੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਉਹਦੇ ਕੰਨੇ ਤਲਾਅ ਹੈ ਕੇਸ਼ਵ ਤਲਾਅ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਤਲਾਕ ਹੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨਾ ਉਸ ਖੇਤਰਾਂ ਵਾਲੇ ਉਧਰੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦੇ ਮੌਕਾ ਉੱਥੇ ਉਹ ਮੈਂ ਪਾਈਪ ਦੱਸਦਾ ਜਿਸਾ ਬੇਰੀ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਰਸਤੇ ਰੋਕੀ ਤੇ ਆਪਣਾ ਰਸਤਾ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਕਰਦੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਉੱਥੇ ਫੇਰੀ 4 ਕਨਾਲੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਕਰਾਈ ਲਈ ਨਾਂ ਕਰਾ ਦੀ ਇੰਤਕਾਲ ਉਹਦੇ 1217 1207 ਇਹ ਕਨਾ 2015 ਦੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਬੰਦੋਬਸਤੀ ਰਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਭਾਈ ਬੰਡ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰਾ ਬੰਦ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਤਰਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਲਕੀ ਦਾ ਔਰ ਜੇ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਦਸਤਾ ਸਾਡੇ ਬੰਦ ਕਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਰਸਤਾ ਇਧਰ ਹੀ ਗਿਆ ਇਹ ਨਾਲ ਲੁੱਭੇ ਤਾਂ ਸਹੀ ਉੱਧੇ ਖੱਡ ਖੜੋਲੀ ਉੱਭੇ ਦੀ ਖੱਡ ਹੈ ਤੇ ਖੱਡ ਹੈ ਨਾ ਕਿਆ ਕੋਈ ਚਲੀ ਸਕਦਾ ਇਹ ਰਸਤਾ ਇਹ ਪਿੰਡ ਖਿੱਚੋ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਰ ਦੱਸਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੇ ਥੱਲੇ ਕੀ ਜਾਣੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦਾ ਰਸਤਾ ਰੱਖਿਆ
ਜੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮਾਈ ਦਾ ਲਾਲ ਉੱਥੇ ਉਤਰੀ ਆ ਭਾਈ ਅਸਮਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬੇਗੂ ਹੋ ਗਈ ਬੋਲੀ ਆਇਆ ਇਹ ਵੀ ਆ ਇਹ ਦੇਖੋ ਮੁੰਡ ਲੁੱਭੇ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਰਜਾਣੀ ਸਭ ਫੂਕੇ ਨੇ ਫੂਕੇ ਨੇ ਨਾ ਬੂਟੇ 50 ਬੂਟੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਫੂਕੇ ਨੇ खेतर ना उतरी देखो मेरी गल सुनो दलबीर सिंह जतिंदर सिंह पिंडे का ना ओ बंजर कदीम है अज का नहीं अज को 100 साल पहले का और चरगाह थी जे माल शाल चारते थे क्योंकि कंधे तलाए तलाए ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਸੇ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਦਿਆ ਸੀ ਕਣਕ ਲਾਣੀ ਹੋ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਬਾਦੀ ਹੈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵਿਕੀ ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਆਏ ਇਹ ਥੱਲੇ ਜਿਹੜੀ ਖੜੀ ਹੈ ਇਹ ਵਿਕੀ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲਾਤ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਪੋਲ ਨਹੀਂ ਲਾਦੇ ਹਾਂਜੀ शाम लूट कोई रुकावट नहीं करते इन्हें पिछले उधर जो कुछ करते रहो जे तलाव केश इसका ना है केशव तलाव इतने सारे आसे पासे किसान थे अब क्या है के पानी का 12 महीने कभी सुविधा नहीं है क्योंकि थल्ले छड़ी मिट्टी है पानी नहीं सुविधा और उसके बाद उधर दबा देने की कोशिश की रुका दिता असा कम वो पिछे ग्रैब करने वास्ते इधर उपर ग्रैब करने वास्ते उत्थे भी रुका दिता अब जो है कि जी इतनी गर्मी पवे थी कह पवे थी इसी प्रजर्व पुराना साढ़ा कम बनता साढ़े डंगर पानी पीते इतने इतने कितने कहना जंगली जानवर ने जो इतना पानी पीते हैं तो फिर वो कुछ जमन क्यों सियाने आदमी क्यों तला रखे दे क्यों ये बना दे इससे नहीं बना दे तला ही करे बंद उधर कचूर जरा बंद करे साढ़े पिंडे दे लंबड़दार ने उंदी जमीन है रमेश बने अभी इस जमीन के कुछ होंगे
ਜਿੱਥੇ ਪੋਲ ਲਗਾ ਇੱਥੇ ਇਹ ਕੇਸਵ ਦਾ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਇਹ ਦੇਖੋ ਪੋਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੰਗਲ ਕੁਛ ਜੰਗਲ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ ਆਓ ਹਾਂਜੀ ਦੇਖੋ ਪੇਰ ਵੀ ਬਲੇਡੀ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਨਾ ਸਰ ਜੀ ਇਹ ਜ਼ਮੀਨ ਖੱਲੇ ਦਾ ਖਾਓ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਗਈ 578 ਨੰਬਰ ਖਸਰਾ 578 ਵਟਾ 1 4 ਕਨਾਲੀ 13 ਮਰਲੇ ਉੱਥੋਂ ਤੱਕ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਰੋਡ जिथे मर्जी जाना जाओ जिते रिपोर्ट करनी करो अहि जबरदस्ती डकना पे ये जबरदस्ती डके देना साडा मना करने दे बाद भी ये जबरदस्ती ये प्लेटां ला दे जबरदस्ती डके देना अपनी जितनी है उधर बेचो जिथे मर्जी बकरा माल की अपनी बेचो साढ़े पहुंच जो मर्जी करो अपना जो मर्जी कर बाहर का कोई मतलब नहीं है मालिक भी आखिर जिथे रिपोर्ट करनी करो जी कोई सुनवाई नहीं है सारे को पैसे बड़े ने अह ला लगे भाई अपनी जमीन के पैसे सरकार जगह बेची है पैसे लै देना तो हूं अपने वो केस करने ना अही अपनी कमाई करिए तो अही केस लड़गे फिर बाद और पिंड लगेच असी छोटे छोटे किसान हैं जो सारे मेरे कन्ने जो आ जाए ना सब इनकी जमीन है इतना बाकी जिन्हें बेची उड़ी है लैंड उबी उन्हें केह करते कि जी इतों तक मेरी मेरे सामने नाला है ये मेरी है इधर मेरे सामने चोई है मेरी है जे इतने सरकार है मेरी है जानि कि कुछ रस्ते नहीं हैं अच्छा इतों रस्ता रोके दा तुसी दिखी लिया रस्ता ये खसरा नंबर 500 526 शामलात दे 9 कनाली उदे बाद कनाम जिन्ना जमीन थी उन 9 कनाली जो 4 बो बेचिया 9 कनाली बारे दी जड़ी जैसे चरगाह जिसी असी रस्ते भी इस्तेमाल करते थे 9 कनाली होर कराई ली उदे कन्ने 624 नंबर खतरे च 4 कनाली होर कराई ली इंतकाल कराया जे नहीं है जी गरदौरी कराई गरदौरी तो कुछ भी नहीं है इंतकाल अच्छा जी और 2015 च उदे अगे नाले 623 नंबर उत्थें 8 कनाली इक ने करा दा अपने ना 6 कनाली इक ने करा दा नाला करा दा वो नहीं है कोई शाम लात जा कुछ नाला जिदे वास्ते कोई आर्डर ही नहीं कहना कोई नाला कोई वाटर कोर्स अच्छा उतों आंदा ओ माता चनका दे पानी आंदा इसे नाले और उस नाले दा की हाल होगा जिथे इत्थे पानी बाकी आली जमीन रुड़नी है नहीं रस्ते रोकी ले रस्ते कुछ साढ़े शाम लात रस्ते सरकार च रस्ते जिथों तुसी आए हो ना उतो जिथे पुली पाई पे ना दिखी इस पुली को अगे है खसरा नंबर 883 बटा 649 वो जो खसरा है वो रस्ता है 47 कनाल 9 मरले उदे विच की होदा 8 कनाली 11 मरले प्राइवेट आदमी दे ना कीते दा रस्ता पब्लिक पास है वो ना के वैसे कहना अच्छा और 9 कनाली 11 मरले 19 मरले इंडस्ट्री दे ना कीते दा बाकी 29 कनाल बचे दा उदा 9 क्लू कोई क्लू नहीं उदा कि कुत्थे है वो क्यों के सारा ग्रैब कर लिया तो रस्ते सारे अज कियां जगे हुण साडी फसल जमीन साडी सुक्के दी जी जी कंडी दा व्यास इलाका कियां असी बागे रस्ता नहीं उदा जाला कियां बागे साडी जमीन है ना तो देखी ले इने जड़ी साडी जमीन है ना 15 10 25 25 ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ 25 ਤੇ 20 45 ਕਨਾਲ ਜੇ ਤਾਂ 27 ਉੱਥੇ ਉਧਰ ਅੱਛਾ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ 72 ਕਨਾਲ 72 ਕਨਾਲ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਹੜਾ ਰਸਤੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ 49 ਕਨਾਲ ਕਿਹੜਾ 47 ਕਨਾਲ ਤੇ 9 ਮਰਲੇ ਉਹ ਰਸਤਾ ਉਹ ਵੀ ਦੱਬੀ ਦਾ ਕੋਈ ਕਲੂ ਨਹੀਂ ਬਥੇਰੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਸੀਂ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਪਰਸਨਲੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਦਿੱਤੀ 25/6 ਕਿ ਸਾਡੇ ਰਸਤੇ ਬੰਦ ਹੋਈ ਇਹਦੇ
उसी कहना खोले ओद सारा कुछ दिखता जेड़े कहना इतने ऐसे ऐसे खसरे न कि जिदे क्या है कि तुम भी जानते हो मेरी जमीन और ये ना होगी और जो ऑब्जरवेशन तहसीलदार साहब देंगे ना वो कुछ नहीं है गवाह के साइन तो जरा क्या खरीद जहाँ ग्रैब करने वाला वह ना बाकी वो पेज खाली पटवारी ने अपने आप ऑब्जरवेशन दिते दी गुरदौर ने दिते दी लेकिन तहसीलदार की कोई ऑब्जरवेशन नहीं है और लेकिन गवाह देते वे साइन गवाह के साइन कुछ लगे तहसीलदार के सामने सारी प्रॉब्लम एक ही है एक पानी की तो एक साढ़े रस्ते की असें रस्ता ना इधर पानी ना इधर नहीं इधर का ना अं पानी पीन जाई सकते इस केसव तला का पानी असं पीने ना असं इसी पानी पीने जाने सकते ना डंगर जाई सकते ना बंदा जाई सकता ग्राउंड है इतने दस कनाला उस भी नहीं असं जाई सकते तुम देखी लिया है कि इन्हें राती का क्या काम किया कि जो राती के पोल इन्हें पुटिया वो भी पारा सुट्टी उड़े कि दिखने तो बूटे जड़े न अज राती बड़े तो यह है कि अस आखने कि साढ़े रस्ते तो यह वाटर बाडी जो पानी का ना यद हल किया जा मजबूरी कारण रोड भी बंद करना डीसी अगर धरना भी देना डीसी साहब मौका देखे जा ना त्रै महीने अपलीन दी कोई एक्शन नहीं भी पंजी त्री बंद साइन भी किए एप्लीकेशन दी कोई जवाब कोई सद्या नहीं कोई किश पहले पंचायत आई चलो अज फंड लेंदे चलो जी सरपंच साहब देखो रस्ता यह बंद किया हूँ कुछ दसी दसो कोई अगर उच्च असी डीसी अगर धरना भी देना असी रोड भी ब्लॉक करना अज सब करना मेरा 6 लाख मंजूर बोर ए ना फेल करता मैं फिर मेरे का बुरा कोई मेरी 70 कनाल जमीन किटी 70 कनाल जमीन मेरी देखो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये हमारे फार्मर्स जो हैं मैं इनका सरपंच हूँ भूतपूर्व सरपंच भी रहा पूर्व सरपंच भी रहा हूँ सारी चीज़ों के अंदर इन्वॉल्व भी रहा हूँ और ये एक समझने वाली बात थी कि यहाँ पर लैंड जो लैंड ओनर बेचता है हमें उसके लिए कोई तकलीफ नहीं है लैंड ओनर जो बेचता है उस लैंड को अगर वो चारदीवारी करते हैं या फैक्ट्री इंडस्ट्री लगाते हैं उसमें जो जैसा करना वो चाहें वो करें लेकिन इसके अलावा सबसे बड़ी बात जो थी जो फार्मर्स हैं मुझे बताई गई है कि हमारे रास्ते जो बंदवेसी रास्ते थे जो बने हुए ट्रैक थे उन रास्तों को भी इन्होंने बंद कर दिया है जहाँ के हमने जो जमीन है जो मालिक नहीं बेचना चाहता जो जमीन उस मालिक को प्रॉपर रास्ता चाहिए जो हमारी कॉमन लैंड थी जो पंचायत के अंडर लैंड थी जो लैंड हमें जिसको लैंड को हम कहते हैं कि जो फार्मर्स की जो शामलाड लैंड थी उस शामलाड लैंड को भी ग्रैब किया जा रहा है ये हमने मैंने अक्सर देखा है और इनसे मैंने कई बार टेलीफोनिकली भी अपील किया भी ऐसा मत करो लेकिन इसने अब जो फार्मर्स है वो पैनिक होगा कुछ फार्मर्स बेचना नहीं चाहते लैंड इस लैंड को बचाना चाहते हैं जो अब मैं बताऊंगा इसके साथ साथ एक एग्जांपल देता हूं आपको कि यहां फैक्ट्री पहले बीपीएल आई कश्मीर पेपर मिल आई या बीपीएल जो फैक्ट्री आई अब भी डिफंक्ट पड़ी है खाली पड़ी है लगभग 2004 से वो फैक्ट्री चली थी और 2010 में बंद हो गई थी आज 14-15 साल से फैक्ट्री डिफंक्ट है किसी को कोई रोजगार नहीं वो सारी की सारी जो 400 कनाल लैंड है उस फैक्ट्री के अंदर है हमने कई बार बड़े बड़े अप्रोचेस किए हैं डी साहब से इससे पहले डीसी साहब थे उनसे भी बात किया जो मिनिस्टर हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर आए थे जब हमारी पंचायत चल रही थी तब भी हमने अपील की थी इस फैक्ट्री को या तो इसको चलाओ या ये लैंड जो है ये वापस ऑनर्स को दी जाए इसके द्वारा हम काश्तकारी करें जो लैंड जिस जमाने में हमें दी थी इसलिए दी थी कि हमें रोजगार मिले लेकिन आज हमें तक कोई रोजगार नहीं जो सामने फैक्ट्री लगी है जिंदल फैक्ट्री है बहुत सारे ग्रुप और भी हैं किसी को किसी तरह के लोगों को कोई रोजगार नहीं मिला हालांकि मैं टेलीफोन भी कई बार अपील करता हूं रिक्वेस्ट करता हूं कि इस लड़के ने बी टेक किया है इसने ये डिप्लोमा किया डिग्री की है किसी को रोजगार दिया जाए ऐसा अभी तक हुआ नहीं कोई एक आध लड़का रखते हैं 2 महीने के बाद उसको निकाल देते हैं लोग ये बड़ी एक मार्मिक सी समस्या है बड़ी एक पैनिक सी समस्या बन गई फार्मर के अंदर एक चैलेंज बन गया है कि हमारे रास्ते बंद हो रहे हैं और शाम लैंड जो है उसको ग्रैब किया जा रहा है मैं कहता हूं कि जहां
तक मैं कहता हूं पटवारी गिरदौरों को तहसीलदार को अगर मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि जनाब यहां पर आकर निशानदेही करो, ये रोड की निशानदेही करनी नहीं की। मैंने एक रोड की निशानदेही करने के 6-6 महीने पहले डिप्टी कमिश्नर साहब को एप्लीकेशन दी थी, वो 50-50 लोगों ने उसके ऊपर साइन भी किए हैं, लेकिन अभी तक उनका कोई पटवारी गिरदौर निशानदेही करने के लिए नहीं आया। लेकिन जहां पर निशानदेही की बात आए तो उसी वक्त तुरंत जहां पर आ जाते हैं पटवारी गिरदौर भी आ जाते हैं, सारे इनके तहसीलदार भी आ जाते हैं। बड़े बड़े दुख की बात है कि जो चीजें नहीं होनी चाहिए इस गाँव के अंदर वो चीजें हो रही है। जो रोजगार की बात कर रहे हैं आज, ये हमारा पहले से हमें ये सारा इलाका जो था इसमें गेहूं और सीड्स मस्टर्ड सारा कुछ होता था, लेकिन आज ये सारा इलाका इन्हीं इंडस्ट्री की वजह से बरान पड़ा हुआ है, क्योंकि हम काश्तकारी नहीं कर पाते हैं। इंडस्ट्री ने सारा का सारा जो हम रोक करते थे, तारबंदी करते थे, वो सारी कर अब खुली पड़ी है जमीन। हमारा फार्मर जो था, चलो माना कि किसी ने बेची जमीन अपनी जरूरत के लिए बेची, वो बेच गया, लेकिन जो नहीं बेचना चाहता उसकी जमीन को हम प्रोटेक्ट करना चाहते हैं। हमारी पंचायत जैसे अब है या नहीं है पंचायत, लेकिन पंचायत अब भी हम सरकार के काम कर रहे हैं, सरकार जो काम बताती है हम करते हैं, लेकिन जो लोग भी हमें बताएंगे जनता बताएगी, हम जनता के साथ खड़े हैं।